اسلام علیکم فرینڈز، آرٹسٹک مینٹور چینل میں آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں۔ میں ہوں آپ کا مینٹور جواد یونس، اور جو ٹول آج میں آپ کو سکھانے جا رہا ہوں وہ ہے سمبل اسپیئر ٹول۔ یہ ایکزیکٹ بلینڈ ٹول کے نیکسٹ پہ آتا ہے۔ اس کو ہم اس جگہ پہ کلک کر کے سائڈ پہ اس کو کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے لیے یوز کرنے کے لیے آسانی ہو۔ تو سمبل اسپیئر ٹول میں جو ہے نا یہ سب آپشنس آ رہی ہوتی ہیں ہمارے پاس، تو اس کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے وہ میں آپ کو سکھاؤں گا۔ تو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ان سب ٹولز کو کیسے یوٹیلائز کرنا ہے تو میری ویڈیو اینڈ تک دیکھتے رہیے۔ اور آپ سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ میں لاتا رہوں گا آپ کے لیے ایسے ہی پروفیشنل سافٹ ویئر کی ڈیٹیل ٹریننگ۔ تو چلیں چلتے ہیں اپنے ٹیوٹوریل کی طرف۔ فرسٹ آف آل یہ ٹول ہمارے سامنے آتا ہے۔ اس ٹول کو سمجھنے کے لیے سمبل کے نام سے سمجھ آ رہا ہے کہ یار سمبلس جتنے بھی ہیں ان کو آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی گیلری میں رائٹ سائڈ پہ یہ جو چیز ہے یہ آپ کی سمبلس کی آ رہی ہے۔ اگر یہ نہیں آ رہی تو آپ ادھر کلک کر کے اور یہ سمبلس کو جو ہے نا ٹک پہ کلک کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ گیلری آپ کے سامنے ویزیبل ہو جائے گی سمبلس کی۔ تو اس کے بعد آپ نے ادھر کلک کرنا ہے یہ لائبریریز میں، تو آپ جو بھی سمبلس آئیں گے، اگر آپ 3D سمبل چاہ رہے ہیں، ایرو چاہ رہے ہیں، وہ کچھ بھی آپ آرام سے لا سکتے ہیں۔ سب کریں میں ایسے کا پہ کلک کر لیتا ہوں تو یہ الگ سے ایک ڈائلاگ باکس اپیئر ہو جائے گا میرے سامنے، یہ دیکھیں، جس میں ڈفرینٹ قسم کے سمبلز ہیں، یہ بھی سمبل، یہ بھی، اس پہ ڈفرینٹ قسم کے سمبلز ہمارے پاس اویلیبل ہیں۔ تو نیکسٹ نیکسٹ کریں گے تو آپ جو ہے نا سارے سمبلز آرام سے ویزیبلٹی آپ اس کی کر سکیں گے۔ تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ جو ہے نا کہ کیسے کیسے سمبلز ہیں ہمارے پاس جن کو آپ ایزیلی یوٹیلائز کر کے جو ہے اپنے آرٹ ورک کو ایک اچھا ٹچ اپ دے سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو اپنے سمبلس بھی بنا سکتے ہیں۔ چلیں فرض کریں کہ میں جو ہے ان سمبلس سے میں یہ والا سمبل لے لیتا ہوں نیچر سمبل میں سے۔ تو اسپیئر ٹول سے میں جاتا ہوں، اسپیئر ٹول سے جا کے ایک کلک ڈرائگ کرتا ہوں، ڈرائگ کیا، تو یہ تھوڑے سے پودے میں نے جو ہے نا ڈرائگ کیے گئے، لیفٹ کلک کیا اور ڈرائگ کیا، یہ میرے پاس پودے وغیرہ بن گئے۔ یہ ہے فرسٹ ٹول کا یوز جو کہ ہمارے پاس ہے سمبل اسپیئر ٹول۔ شفٹ ایس اس کی شارٹ کٹ کی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے کوئی گھاس وغیرہ یا اس طرح کی چیز بنانی ہے تو آپ نیچر ٹول یوز کریں، وہ آپ کی چوائس پہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے کیسے یوٹیلائز کرنا ہے۔ تو جسٹ آپ نے لیفٹ کلک کرنا ہے، اس کو ڈرائگ کرنا ہے جس شیپ سے آپ چاہتے ہیں۔ ایکچوئل ٹول ہمارے پاس آتا ہے وہ سمبل شفٹر ٹول۔ یہ اس کا کیا کام ہے، سمبل شفٹر ٹول پہ میں کلک کرتا ہوں تو کسی بھی چیز کو آپ کسی بھی سمبل کو شفٹ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس کو میں شفٹ کر رہا ہوں، اس کو میں کلک کر کے اس سمبل کو شفٹ کیا، اس کو بھی ادھر کیا شفٹ، اس کی اپنی مرضی سے میں شفٹنگ کر سکتا ہوں کہ جس طرح مجھے چیز اچھی لگ رہی ہے اس طرح میں بنا لیتا ہوں۔ بس سمبل پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور اس سمبل کو آپ نے آرام سے شفٹ کر لینا ہے، جس طرح بھی شفٹ آپ کرنا چاہیں وہ آپ شفٹ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس آپشن آتی ہے وہ آتی ہے سمبل اسکرچر ٹول کی۔ سمبل اسکرچر ٹول کا کیا فائدہ ہے کہ یار آپ نے اس کو چھوٹا کرنا ہے، چھوٹا کرنا ہے تو آپ نے لیفٹ کلک کر کے اس کو ڈرائگ کرنا ہے نیچے، تو یہ چھوٹے ہو جائیں گے۔ تو اسکریچر کا مطلب نام سے ہی پتہ لگ رہا ہے کہ یہ اسٹریچ کرنے کے لیے ہے۔ یہ دیکھیں اسٹریچ ہو گیا ایک جگہ پہ، ادھر میں اسٹریچ کرنا چاہ رہا ہوں، ادھر تھوڑی اسپیس زیادہ ہے اس جگہ پہ، تو یہ ادھر سے میں نے اسٹریچ کر دیا۔ تو نیکسٹ ٹول جو ہمارے پاس آ رہا ہے وہ ہے سمبل سائزر ٹول۔ سمبل سائزر ٹول نام سے ہی پتہ لگ رہا ہے کہ اس کو سائزنگ کے لیے یوز ہوتا ہے سمبل سائزر ٹول۔ جب اس کو لیفٹ کلک کر کے ہم کریں گے تو یہ بڑا ہوتا جائے گا۔ اس کا مجھے بڑا سائز چاہیے، اس کا بڑا سائز چاہیے، اس کا مجھے بڑا سائز چاہیے، اس کا بڑا سائز چاہیے، لیفٹ کلک کیے رکھوں گا تو بڑا سائز ہوتا رہے گا۔ اس کے میں اس کا چاہ رہا ہوں کہ چھوٹا سائز ہو تھوڑا سا، تو اس کے لیے کیا کروں گا، آلٹ پریس کروں گا اور چھوٹا خود بخود ہوتا رہے گا، اور لیفٹ کلک کیے رکھوں گا تو یہ چھوٹا ہو رہے ہوتا رہے گا۔ وداؤٹ آلٹ پریس کیے آپ جب کلک کریں گے تو جو ہے
साइज बड़ा होगा, और भाई ऑल प्रेस करके करेंगे तो ये छोटा होगा साइज इसका। नेक्स्ट टूल जो हमारे पास आ रहा है सिंबल स्पेनर टूल। इसका क्या फ़ायदा है? सिंबल स्पेनर टूल जो है आपका किस पर यूटिलाइज होता है कि आप स्पिनर, स्पिन से निकला है स्पिनर, स्पिन का मतलब कि रोटेशन होती है, तो ये आपके लिए रोटेशन के लिए यूज होगा सिंबल स्पिनर टूल। ये देखें, मैं जिस तरह भी चीज़ को चाहूँ उनको रोटेट कर सकता हूँ। ये देखें, मैंने रोटेट किया इसको इस तरह करके, तो जिस तरह मैं चाहूँगा चीज़ों को रोटेट कर सकूँगा। ये है सिंबल, इस सिंबल का काम, सिंबल स्पिनर टूल का। ओके, इस सिंबल पे आने से पहले मैं सबसे पहले इस सिंबल पे आऊँगा, सिंबल स्कैनर टूल। सिंबल स्कैनर टूल जो है ओपेसिटी के लिए यूज़ होता है। अगर किसी सिंबल की ओपेसिटी आप कम करना चाहते हैं तो उसके लिए सिंबल स्कैनर टूल यूज़ करेंगे। वो कैसे यूज़ करेंगे? जस्ट लेफ्ट क्लिक करेंगे उसको, ये देखें इसकी ओपेसिटी कम हो गई, इसकी ओपेसिटी कम हो गई। इसकी ओपेसिटी कम करने के लिए हम लोग सिंबल स्कैनर टूल यूज़ करेंगे। नेक्स्ट टूल हमारे पास आता है, वो आता है सिंबल स्टेनर टूल, जो मैंने स्किप किया था। सिंबल स्टेनर टूल का क्या फ़ायदा है? सिंबल स्टेनर टूल कलर चेंजिंग के लिए यूज़ होता है। अगर किसी सिंबल का कलर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप सिंबल स्टेनर टूल यूज़ करेंगे। जस्ट आपने इस चीज़ पे क्लिक करना है, फिर आपके पास ऑप्शन आ रही होगी, स्वेचेज में आप जाएंगे तो आपके पास ये डिफरेंट कलर की ऑप्शन आ रही है। इस तरह मैं इसको चाहता हूँ कि यार रेड पे हो जाए, रेड कलर फील मेरा हो गया। मैं जस्ट उस चीज़ पे जाके क्लिक करूँगा तो ये वाला कलर उन कलर्स के साथ मर्जअप होके जो कलर बनता है वो ये मेरे सामने आ गया। रेड कलर मैंने इसमें मर्ज किया तो ग्रीन कलर ये कलर हो गया। देखें ये कलर हो गया, मीन्स के कलर्स मर्जअप के लिए। अब ये तो ग्रीन कलर का है, अदरवाइज कोई और कलर होता तो वो भी उसी हिसाब से मर्जअप होता इसके साथ। तो इसके अलावा जो है डिफरेंट चीज़ें हमारे सामने आ रही होती हैं। अगर इसको डबल क्लिक आप करेंगे तो आपके पास डिफरेंट ऑप्शन आ रही होती हैं। आपने इसका डायमीटर का मतलब होता है कि आपने साइज इसका कितना रखना है अपने सिंबल्स का। उसके बाद इंटेंसिटी, किस इंटेंसिटी के साथ जो है एक स्प्रे करे, उसके बाद पांच सिंबल्स एक साथ ये इंटेंसिटी पांच सिंबल्स एक साथ मिल के एक सिंबल बना रहे हैं। तो अगर आप इसको कम करना चाहें तो आप कम भी कर सकते हैं, अगर ज़्यादा करना चाहें वो भी कर सकते हैं। अगर मैं इसको जो है ना 3 कर लेता हूँ, ओके कर लेता हूँ, तो ये देखिए 3 के हिसाब से मेरे सामने आ गया, कम हो गया थोड़ा सा। ये देखें 3 के हिसाब से उन्होंने सिंबल्स क्रिएशन शुरू कर दी। ओके 1, 2 एंड 3, 3 के हिसाब से उसने सिंबल क्रिएशन शुरू कर दी। तो ये थे सिंबल्स टूल्स। तो उसके बाद मैं चाह रहा था कि जो है ना कि सिंबल्स क्रिएशन के साथ साथ आपको बैकग्राउंड का भी, बैकग्राउंड क्रिएशन जो इसके सिंबल्स के साथ किस तरह इसको फिर सा बनाया जा सकता है, इसलिए तो मैं जो है ना एक बैकग्राउंड बनाऊंगा। वो बैकग्राउंड आपके लिए आसानी होगी कि आपने बैकग्राउंड में कैसे मर्जअप करना है चीज़ को। मैं एक हार्ड प्रेस करके कॉपी दे देता हूँ इसकी। उसके बाद मैं फर्ज करें कि एक बैकग्राउंड बना लेता हूँ। बैकग्राउंड मैंने बना लिया और इसको मैंने दे दिया ब्लू कलर, और उसको राइट क्लिक करके इसको बैक साइड फ्रंट बैक कर दिया। ओके ऐसे क्लिक किया, ये कलर कर दिया। उसके बाद जो है हम लोग क्या करेंगे, लेफ्ट क्लिक करके साइड पे क्लिक करेंगे ताकि कोई चीज़ सिलेक्शन ना हो, फिर हम लोग जाकर उसका कलर चेंज कर देंगे और जाएंगे अपने नेक्स्ट टूल की तरफ। नेक्स्ट टूल का जैसे हमने पढ़ा था वो चीज़ यूज़ होती है, इस तरह भी इसे यूटिलाइज कर सकते हैं बैकग्राउंड के लिए। तो जस्ट हमने लेफ्ट क्लिक किया और ये कलर हमारे पास आ गया, लेकिन मुझे चीज़ मजा नहीं चाह रही,
तो इसी में हम लोग कोई और कलर देखते हैं तो जो इस पे इफेक्ट अच्छा दे। ओके, मैं स्टूल पर क्लिक किया और ये इफेक्ट आ गया, ये मज़ेदार लग गया थोड़ा सा इफेक्ट। तो ये था हमारे पास इफेक्ट। उसके अलावा अगर एक और एग्जांपल मैं लेना चाहूँ वो भी कर सकता हूँ। फर्स्ट करें, कंट्रोल जी कर देता हूँ, ओवरऑल सिलेक्शन करके इसको मैं सेट पे कर देता हूँ। सर्च करें तो मैं एक और सिंबल ले लेता हूँ, सिंबल पर मैं जाता हूँ, सिंबल गैलरी मैंने ऑलरेडी ओपन की लिया, इसी से मैं कोई और सिंबल पकड़ लेता हूँ। सर्च करें कि मैं एक तरफ का सिंबल ले लेता हूँ, तरफ का सिंबल लेफ्ट क्लिक करूँगा तो ये इस जगह पर विजिबल हो जाएगा, तो ये इस जगह पर विजिबल हो जाएगा। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, लेफ्ट क्लिक किया फिर उसके बाद इसको मैंने स्प्रे कर दिया, डिफरेंट तरफ पे उसने मेरे सामने लगा दिया। इसको मैं चाहूँ इसकी साइजिंग कर सकता हूँ कि किस जगह पे इसको प्लेस होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट जो हमारे पास टूल था उस टूल से थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, फिर इसके बाद साइजर टूल से कई दरख्तों को बड़ा कर देते हैं ताकि इफेक्ट अच्छा लगे। एक ही बार आपके पास, उसके बाद रोटेशन किसी को देनी है तो रोटेशन की हमें ज़रूरत नहीं है। उसके बाद ओपेसिटी की भी, ओपेसिटी लिटिल बिट किसी भी काम कर देते हैं। तो ये अब देख सकते हैं कि हमने दो सिंबल्स को मिला के, इसको मैं थोड़ा स्मॉल कर लेता हूँ क्योंकि ग्राफ स्मॉल होती है लिटिल बिट। राइट क्लिक करके इसे फ्रंट पे कर लेता हूँ, फिर इसकी आल्ट प्रेस करके एक कॉपी ले लेता हूँ जो कि इस जगह पे आ जाएगी। नेक्स्ट मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ साइज का, नीचे वाला अपना बैकग्राउंड भी अपना बड़ा कर देता हूँ। बैकग्राउंड मेरा बड़ा हो गया, इसको पकड़ के मैं लॉक कर देता हूँ। यस, नाउ ये शेप हमारे पास अवेलेबल हो गई। ग्रास थोड़ी छोटी होती है उसी हिसाब से मैंने इसको एडजस्ट किया, स्मॉल कर दिया। इसको डिलीट करते हैं और प्रेस करके इन दोनों की कॉपी ले लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि जो है किस तरह जो बैकग्राउंड जबरदस्त है, मैंने जो है ना 2D के लिए बना लिया। और यूनिक के आप किसी भी चीज़ को आराम से यूटिलाइज कर सकते हैं, ज़्यादातर ये कॉमिक्स पे यूज़ होता है सिंबल टूल, जिसके कॉमिक्स बनाने के लिए या कुछ भी आप जाना सिंबल टूल, जब वो चीज़ बल्क में आपको चाहिए होती है उसको बनाने के लिए आप आराम से इसको कर सकते हैं। सब करें, ये चीज़ आपने सीख ली। नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ सिंबल टूल में, अगर आप चाहें तो आप अपना सिंबल खुद भी बना सकते हैं। वो कैसे बना सकते हैं, आप जस्ट जाएंगे, एक आर्ट आर्ट बोर्ड मैंने बना लिया, तो मैं एक सर्कल ले लेता हूँ, इसको वाइट कलर कर देता हूँ, स्ट्रोक इसकी ब्लैक कर देता हूँ, वाइट कलर नल कर देता हूँ। ओके, इसकी स्ट्रोक में थोड़ी सी ज़्यादा दे देता हूँ, 6 पे स्ट्रोक दे दी। कंट्रोल सी एफ किया, कंट्रोल सी एफ किया, तो ये हमारे पास ऑप्शन है। आप करेंगे एक सिंपल सी चीज़ को, मैं जो है ना
चारों के यार ये सिंबल्स में ऐड हो जाए और जब भी मुझे ज़रूरत पड़े और मैं आराम से इसको यूटिलाइज कर सकूँ। वो क्या करूँगा मैं जस्ट इस जगह पर जाऊँगा सिंबल्स के, मुझे ये ऑप्शन आ गया होगी इसके पास आ रहा होगा कि न्यू सिंबल आपने क्रिएट करना है। न्यू सिंबल पर जाऊँगा, इसका मैं नाम कोई भी रख लूँगा सर्कल्स करूँगा, तो ये सिंबल हमारे पास क्रिएट हो जाएगा। डिलीट करता हूँ इसको, स्प्रे टूल पे जाऊंगा और ये देखें जी आपके पास सिंबल क्रिएट हो गया। अगर आप चाहेंगे इसको यूटिलाइज कर सकेंगे जिस तरह आप दूसरे सिंबल को कर सकते थे, इसको बड़ा साइज कर सकेंगे, आर्टवर्क को छोटा साइज कर सकेंगे, नहीं तो कोई भी चीज़ आप आराम से इसको यूटिलाइज कर सकेंगे। कंट्रोल जी मैं करता हूँ, ये देखें एक सिंबल, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। तो ये थे सिंबल्स की क्लास स्मॉल सी। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा, और अगर आपने पुराने पीछे वाले टूल्स कोई भी नहीं पढ़े तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा आप पीछे जाएं और प्लेलिस्ट पे एक एक चीज़ पढ़ सकते हैं डिटेल्स में। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और अगर आपको मेरा ट्यूटोरियल पसंद आया तो लाइक करें और कमेंट करें। अगर कोई क्वेश्चन है आपके माइंड में तो इंशाल्लाह मैं आपके क्वेश्चन क्लियर करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ। आप जवाब दीजिए, अल्लाह हाफिज़।